Hello Friends, आज की हमारी इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएं हैं इंग्लिस में बोले जाने वाले short sentences जिनके इस्तमाल से आपकी इंग्लिस strong तो होगी ही साथ में ऐसे sentences का प्रयोग करके आप smart तरीके से बाचित करना भी सीख जाएंगे तो चलिए बिना देर किये हुए आज की वीडियो को इस्टार्ट करते हैं Drink Water Drink Water का मतलब है पानी पीलो Drink Milk Drink Milk का मतलब है दूद पीलो Do Come Do Come का मतलब है जरूर आना Do It Do It का मतलब है इसे करो Do Brooming Do Brooming का मतलब है जाड़ू लगा दो Do Studies Do Studies का मतलब है पढ़ाई कर लो Eat It इसे खाएं Eat Food Eat Food का मतलब है खाना खालो Eat Quickly Eat Quickly का मतलब है जल्दी से खाना खाओ Excuse Me Excuse Me का मतलब है माफ कीजिए Enjoy Yourself Enjoy Yourself का मतलब है आनन्द लें Every Day Every Day का मतलब है हर दीन Forget It Forget It का मतलब है रहने भी दो Forget Her Forget Her का मतलब होता है उसे भूल जाओ Forget Him इसी तरफ Forget Him का भी मतलब होता है उसे भूल जाओ Forget Dad यहाँ Forget Dad का भी मतलब होता है उसे भूल जाओ Follow Me Follow Me का मतलब होता है मेरे पीछे आओ Follow Him Follow Him का मतलब होता है उसे के पीछे जाओ Forgive Me मुझे माफ कर दो Focus Here Focus Here का मतलब है यहाँ ध्यान दो Go Ahead Go Ahead का मतलब है आगे बढ़ो Go Up Go Up का मतलब है उसे उसे जाना Go Upstairs Go Upstairs का मतलब है उसे जाओ Go Down Go Down का मतलब है नीचे जाना Go Back Go Back का मतलब है वापस जाओ Go There Go There का मतलब है उधर जाओ Go Straight Go Straight का मतलब है सीधे जाओ Get Up Get Up का मतलब है उठ जाओ Get Out Get Out का मतलब है बाहर जाओ Get Ready Get Ready का मतलब है तयार हो जाओ दोस्तो हमें उमीद है कि हमारी आज की वीडियो में बताएगे सौट सेंटेंस को आप अपने दैनिक जीवन में प्रयोग करेंगे और आगे भी ऐसे इंगलिस सौट सेंटेंस सीखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन प्रेस करना ना भूलिए तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक आप हमारी किर्स वोकैबलिरी के प्ले लिस्ट को देखकर अपनी वोकैबलिरी को स्ट्रॉंग कर सकते हैं ठैंक यू अपनी वोकैबलिरी को स्ट्रॉंग कर सकते हैं